आज मैं इस भंगार ट्रैक्टर को बेचकर निशु भाई वाला ट्रैक्टर लूंगा। तो सबसे पहले मैंने इस भंगार ट्रैक्टर को ट्रक में लोड कर लिया। फिर मैं चला गया कबाड़ी की दुकान और पूरे 1 लाख रुपए में मैंने ये ट्रैक्टर कबाड़ी वाले को दे दिया। फिर पैसे लेकर खुश में चला गया महिंद्रा के शोरूम। वहाँ कई सारे ट्रैक्टर पड़े थे। इनमें से मैं निशु भाई वाला ट्रैक्टर पसंद करता हूँ, पर उसकी कीमत तो 10 लाख रुपए थी और मेरे पास तो सिर्फ 1 लाख रुपए ही थे। फिर मैं दुखी होकर अपने घर वापस जाने लगता हूँ। घर पहुंचा तभी मुझे याद आया कि पिछले साल की 200 सरसों की बोरियां अभी तक मेरे गोदाम में पड़ी हैं। फिर मैं ट्रैक्टर ट्राली में बोरियां भरकर शहर बेचने जाने लगता हूँ। पर रास्ते में मुझे सरपंच जी मिल गए। वो मेरे पास से सारी बोरियां खरीद ली और मुझे 9 लाख का चेक दे दिए। फिर मैं अपनी भंगार बाइक लेकर वापस पहुंच गया महिंद्रा के शोरूम। वहां से मैं निशु भाई वाला ट्रैक्टर ले लिया। दोस्तों, अब आप लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में बताएं कि मुझे निशु भाई के फोटो वाला ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन करना चाहिए या नहीं।